सब्सक्राइब कीजिए टेक स्टार एजी यूट्यूब चैनल को और साथ ही दबाइए इस बेल आइकन को टेक से रिलेटेड कोई भी खबर सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित गुंजन। आप देख रहे हैं टेक स्टार एजी यूट्यूब चैनल में, जहां आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में बताने वाले आप किस तरह से पबजी मोबाइल गेम 20 से 30 MB में पीसी या लैपटॉप के लिए इंस्टॉल कर सकते हैं, वो भी आसानी से। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले अपने इसको इंस्टॉल कर लें। गूगल गेम डाउनलोड पबजी मोबाइल के इसे इंस्टॉल कर लें, पबजी एमुलेटर को। तो चलिए इसे इंस्टॉल होने देते हैं। यहाँ ओपन होने के बाद इस पर इंस्टॉल पर क्लिक करें। ये थोड़ा देर वेट कर लीजिए, थोड़ा देर समय लगेगा इंस्टॉल होने में। इसे एमुलेटर को कैसे डाउनलोड करना है इसके बारे में नहीं जानते तो उस वीडियो का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और आई बटन में भी डाल दूंगा। वहाँ से आप देख कर कैसे डाउनलोड करना है उसे डाउनलोड कर सकते हैं एमुलेटर को। चलिए इंस्टॉल हो गया, इसे स्टार्ट पर क्लिक कर लें। ये स्टार्ट पर क्लिक करें, यहाँ पर से इसे ओपन कर लें। तो थोड़ा देर वेट कर लिए, इसे थोड़ा इंजन को डाउनलोड होने दें। 1 या 2 MB तो होगा, इसे डाउनलोड होने दें, थोड़ा डाउनलोड हो जाएगा। चलिए हो गया डाउनलोड। तो यहाँ पर चलिए इसे पॉज कर दें, इसे डाउनलोड नहीं होने दें। पॉज होने के बाद अपने फाइल में चल जाइए। फाइल में जहाँ आप इसे एमुलेटर पे इंस्टॉल किए हैं वहाँ पर चल जाइए। वहाँ पर जाने के बाद इसे यहाँ पर रख दीजिए। इस फाइल पबजी फाइल को फोल्डर बना के रखे हुए हैं, पूरे डाटा को इसमें रख दीजिए। जहाँ पर जो ड्राइव में पबजी एमुलेटर इंस्टॉल किए हो उसी ड्राइव में जाकर इसे रख दें। इस पबजी फोल्डर में क्या है बता देते हैं इसके बारे में। देख लीजिए यहाँ पर है पबजी का टेंशन गेमिंग का डाटा है और AP की फाइल है और ये OBB फाइल है। इसे कहाँ से लेना है इसका पूरा डिटेल वीडियो के लास्ट में बता दूंगा और कैसे निकालना है और कहाँ से लेना है निकाल तो वीडियो में बता दूंगा। वीडियो के लास्ट तक देखते रहिए। चलिए तो यहाँ पर कॉपी हो गया। ऐसा वो कर फिर से पेंसिल बड्डी को ओपन कर ले। ओपन होने के बाद 3 डॉट पर क्लिक करें, 3 लाइन पर क्लिक करें और सेटिंग में चले जाए। यहाँ मेनू है 3 लाइन का मेनू पर क्लिक करें। क्लिक करके सेटिंग में चले जाए। इसे डाउनलोड नहीं करना है, इसे पॉज कर देना। चलिए यहाँ पर सेटिंग आ गया। तो सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर लैंग्वेज में चले जाए। लैंग्वेज में से यहाँ पर कोई चाइनीज भाषा सेलेक्ट कर लें। देखिए यहाँ पर 2-3 नंबर पर है, वो फर्स्ट चाइनीज भाषा को सेलेक्ट करके सेव कर दें। सेव करने के बाद ओके कर दें। ओके होने के बाद सबको क्लोज कर दें। यहाँ पर से क्लोज कर दें। क्लोज करके फिर से ओपन कर ले इसे। चलिए तो ओपन हो गया। ओपन होने के देखिए इसमें माई गेम पर चले जाइए, गेम वाला ऑप्शन है उस पर चले जाइए। देख लीजिए सही से। चलिए क्लिक होने के बाद देखिए यहाँ पर प्लस का निशान दिखा रहा है, प्लस के साथ इंस्टॉल का बटन होगा तो इस पर क्लिक कर लेना है, प्लस वाला पर देख लीजिए ध्यान से। और जहाँ आप पबजी वाला फोल्डर डाले थे वहाँ पर चल जाइए, जो ड्राइव में डाले थे वहाँ पर चल जाइए। चलिए तो यहाँ पर पबजी में आ जाइए, पबजी फोल्डर के यहाँ पर APK फाइल को सेलेक्ट करके ओपन कर दे। ओपन होने के बाद थोड़ा देर वेट कर ले। देखिए यहाँ पर इंस्टॉल होने लगा, तो थोड़ा देर वेट कर लिए और इंस्टॉल होने दे। चलिए देख लीजिए यहाँ पर इंस्टॉल हो गया। तो इसे ओपन कर ले। देखिए यहाँ पर पबजी फाइल को ओपन करने के बाद इस तरह से देखिए यहाँ पर डाउनलोड फेल बिकॉज द रिसोर्स कुड नॉट फाउंड। यहाँ पर डाउनलोड फेल बता रहा है क्योंकि अभी तक मैं इसका गेम का डाटा नहीं डाला हूँ। तो चलिए इस गेम का डाटा डाल लेते हैं, सबको क्लोज कर ले। चलिए सबको क्लोज कर लेते हैं और यहाँ पर आप लैंग्वेज चेंज कर लीजिए। यहाँ 3 नंबर पर सेटिंग में जाएगा। 3 नंबर में जाने के बाद सेटिंग ओपन हो जाएगा तो लैंग्वेज का ऑप्शन से सेलेक्ट कर चेंज कर ले और ओके पर क्लिक करें और सबको क्लोज कर दे। क्लोज करने के बाद फिर से ओपन कर ले। लीजिए यहाँ से भी क्लोज कर दें, यहाँ पर जाएगा यहाँ से भी क्लोज कर दें, क्यूट कर दें और फिर से ओपन कर लें। तो देखिए यहाँ पर ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद तो लोड ले रहा है। लोड लेने के बाद देख लीजिए आपका इंग्लिश लैंग्वेज आ गया। यहाँ पर माई गेम सेंटर अपना लैंग्वेज आ गया और यहाँ पर से माई गेम में चले जाएं। ये लीजिए यहाँ पर इंस्टॉल हो गया, प्ले का ऑप्शन आ गया। माई गेम में आने का प्ले का ऑप्शन आ गया।
चलिए फिर से प्ले करके देख लेते हैं। चलिए तो गेम ओपन हो गया। देखिए गेम ओपन होने के बाद डाउनलोड फेल बिकॉज द रिसोर्स कुड नॉट फाउंड, तो फिर से इसको क्लोज कर लेना, ब्राउजर के ओपन कर ले। यहाँ पर F9 दबाइएगा, F9 दबाइएगा तो पूरा यहाँ पर ऐप आ जाएगा, सिस्टम का पूरा ऐप आ जाएगा F9 दबाने पर। F9 दबाने के बाद यहाँ पर ब्राउजर आ जाएगा, ब्राउजर को ओपन कर लें। ब्राउजर ओपन होने के बाद गूगल का सर्च इंजन आ जाएगा। सर्च इंजन आने के बाद यहाँ से टाइप कर लीजिए कोई फाइल मैनेजर, कोई फाइल मैनेजर आप सर्च कर लीजिए और डाउनलोड कर लीजिए। मैं टाइप कर लेता हूँ एपीके एक्सप्लोरर। चलिए तो मैंने एपीके एक्सप्लोरर टाइप कर लिया, सर्च कर लिया। तो एम एक्सप्लोरर पर क्लिक करके इसे ओपन कर ले, इस साइट को ओपन कर ले। चलिए सर्च होने के बाद यहाँ पर देख लीजिए डाउनलोड का बटन आ गया, तो यहाँ से डाउनलोड कर ले। डाउनलोड पर क्लिक होने के बाद यहाँ पर डाउनलोड एपीके का ऑप्शन आ जाएगा, देख लीजिए। तो यहाँ पर सभी डाउनलोड एपीके पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है, लेटेस्ट वर्जन। देखिए यहाँ पर डाउनलोड होने लगा, तो कुछ देर वेट कर लीजिए। डाउनलोड है तो यहाँ पर वीडियो को पोस्ट कर दे रहा हूँ, तब डाउनलोड हो जाएगा। देखिए यहाँ पर डाउनलोड कंप्लीट हो गया। तो इस डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद यहाँ इसे इंस्टॉल कर लें। देखिए इंस्टॉल का ऑप्शन आ गया, जैसे मोबाइल में इंस्टॉल करते हो इसी तरह का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ से इंस्टॉल कर लें। चलिए तो इसे मिनिमाइज कर लें और पबजी फाइल को तो इसे ओपन कर ले, जो ड्राइव में इंस्टॉल किए हैं उसको वहाँ पर चल जाए और पबजी फोल्डर के यहाँ रखे हैं। देख लीजिए मोबाइल गेम पीसी शेयर्ड, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर कॉपी कर पेस्ट कर दे पबजी वाला फोल्डर को। यहाँ पबजी फोल्डर है, इसे कॉपी कर ले और इसे पेस्ट कर दे। यहाँ पर पेस्ट होने के बाद फिर से वहाँ पर टेंशन गेम बॉडी में चले जाए और फाइल मैनेजर पे ओपन कर लें। ओपन होने के बाद 3 लाइन पर क्लिक करें मेनू पर और रूट में चले जाए। रूट में जाने के बाद यहाँ से डाटा में चले जाए। अगर फाइल नहीं दिखा है इस तरह से, अगर फाइल नहीं दिखा तो इसे रिफ्रेश कर लें। देखिए यहाँ डाटा में जाने के बाद यहाँ पर शेयर 1 पर क्लिक करें, शेयर 1 फोल्डर में चले जाए। शेयर 1 फोल्डर में जाने के बाद अगर फाइल नहीं है तो इसे रिफ्रेश कर लें। रिफ्रेश होने के बाद यहाँ पर आ जाएगा, तो यहाँ पबजी वाला डाले हैं उस फोल्डर में चले जाए। फोल्डर में जाने के बाद यहाँ से OBB डाटा को कॉपी कर लीजिए। यहाँ से OBB डाटा को कॉपी कर ले, कॉपी में जाए, मेन्यू में जाकर मेन्यू में इंटरनल में चाहिए। इंटरनल में जाने के बाद ये एंड्रॉयड पर चले जाए। एंड्रॉयड में जाने के बाद OBB फोल्डर को ओपन कर ले। OBB फोल्डर ओपन करें, कॉम टेंशन आई फोल्डर को ओपन कर ले। ओपन के बाद यहाँ से पर पेस्ट कर दे। देखिए यहाँ पर 1.59 GB का है ये OBB फाइल, इसे ओपन कर ले। ध्यान से देखिएगा, वीडियो को भगा कर नहीं देखिएगा, नहीं समझ में आ गया। चलिए कॉपी हो गया, तो फिर से आप देखिए यहाँ पर कॉपी हो गया। कॉपी हो गया तो फिर से मेन्यू में 3 लाइन चलिए, रूट में चले जाए और डाटा में चले जाए। डाटा में जाने के फिर से देखिए नहीं आया तो फिर से इसे रिफ्रेश कर ले। देखिए फिर से यहाँ पर शेयर 1 में चले जाए, शेयर 1 फोल्डर में जाने के बाद यहाँ पर देखिए यहाँ पर पबजी फोल्डर में चले जाइए। पबजी फोल्डर में जाने के बाद देख लीजिए यहाँ पर com.tension.ig.ap com टेंशन ig. फोल्डर को कॉपी करने का तो फिर से वही इंटरनल में चले जाइए। इंटरनल में जाए, एंड्रॉयड में जाइए और डाटा में चले जाइए। डाटा में जाने के बाद इस फोल्डर को डिलीट कर दें, सेलेक्ट करके इसे डिलीट कर दें और उसको पेस्ट कर दें। जिस फाइल को कॉपी है उसे पेस्ट कर दें यहाँ पर। तो थोड़ा देर वेट कर लीजिए, थोड़ा देर समय लगेगा कॉपी होने में, तो कॉपी होने दीजिए आप, पूरा बैक वैक नहीं कीजिएगा। चलिए तो यहाँ पर कॉपी हो गया। कॉपी होने के बाद क्लोज कर दे, सबको क्लोज कर दे, एमुलेटर को भी क्लोज कर और यहाँ से भी क्लोज कर दे। क्लोज होने के बाद फिर से इसे ओपन कर ले। देखिए ओपन होने के बाद यहाँ से माई गेम में चले जाए। माई गेम में जाने के बाद फिर अब प्ले कर देख लीजिए पबजी को।
देखिए यहाँ पर प्ले का है ऑप्शन, प्ले पर क्लिक करिए, इसे प्ले कर ले। देखिए तो यहाँ पर गेम ओपन हो गया। ओपन हो गया, थोड़ा देर वेट कर लीजिए, टाइम लगेगा। देखिए यहाँ पर ओपन हो गया, पबजी चलने लगा। तो यहाँ पर अपडेट लेने में थोड़ा देर समय लगेगा, तो थोड़ा देर वेट कर लीजिए। अपडेट डाउनलोड लिस्ट, यहाँ पर एक 14 MB का कड़ी सोर्स डाउनलोड होगा, तो इसे डाउनलोड होने दे, बैकअप नहीं करने दे। तो जो भी डाउनलोड हो गया 14 MB का। चलिए गेम प्ले होने लगा, तक थोड़ा देर और वेट कर लीजिए, बता देता हूँ कोई APK फाइल को कैसे कॉपी करना है और कहाँ से निकालना है। देखिए यहाँ पर गेम चालू हो गया। तो चलिए कैसे कॉपी करना है इसके बारे में बता दे रहे हैं। तो सबसे पहले अपने ब्राउज़र को ओपन कर लें, फाइल मैनेजर को ओपन कर लें। तो मेरा फाइल मैनेजर आ गया, तो इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन होने के बाद इंटरनल में चले जाइए, इंटरनल डिवाइस में, और इसके बाद इंडिवाइड में चले जाइए। इंडिवाइड में जाने के बाद Pubg पर क्लिक कर लें, Pubg, और यहाँ पर टेंशन आएगी डॉट में com.tension.ig फोल्डर को सेलेक्ट कर इसको Pubg फाइल को इसको कॉपी कर अपने कंप्यूटर या PC में रख लें। उसके बाद फिर से बैक चले जाइए और फिर से इंटरनल में जाने के बाद फिर इंडिवाइड में जाने के बाद डाटा में चले जाइए, और डाटा में जाने के बाद यहाँ से देख लिए com.tension.ig, इसको भी कॉपी कर अपने कंप्यूटर में या लैपटॉप या PC में रख ले। देख लीजिए कहाँ गया, देखिए ये वाला को पूरे फोल्डर को कॉपी कर अपने लैपटॉप या PC में रख लें। उसके बाद APK फाइल को इसको बैकअप कर लें, इसको बैकअप कर लें। तो इसको बैकअप करने के लिए मैं एक ऐप के यूज करने वाला हूँ, क्लीन मास्टर। देखिए यहाँ पे क्लीन मास्टर आ गया, इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर टूल में चले जाइए। टूल में जाने के बाद यहाँ पर देख लीजिए ऐप मैनेजर। ऐप मैनेजर में जाने के बाद यहाँ से देख लीजिए, इस पर क्लिक कीजिएगा तो बैकअप इंस्टॉल पैकेज, यहाँ पर बैकअप पर क्लिक कीजिएगा तो बैकअप हो जाएगा APK फाइल। देखिए तो यहाँ पर बैकअप हुआ, फोल्डर देख लेते हैं कहाँ गया। फिर से फाइल मैनेजर में चले जाए, चलिए फाइल मैनेजर को ओपन कर लेते हैं। ओपन होने का इंटरनल में चले जाइए। इंटरनल में जाने के बाद यहाँ पर देखिए क्लीन मास्टर में बैकअप आ गया। इसे बैकअप है, देखिए APK फाइल की, इसको भी कॉपी करके अपने लैपटॉप या PC और कंप्यूटर में रख लेना। ये सब फाइल आप किसी भी अपने दोस्तों से ले सकते हैं। ये मेरा इंडिया, ये मेरा इंडिया, I love my India, I love my India। ये दुनिया एक दुल्हन, ये दुनिया एक दुल्हन, दुल्हन के माथे की बिंदिया। I love my India, I love my India।